देखेंगे जिनको भी साइनसेस की समस्या है और साइनसेस के कारण से ये छिद्र ब्लॉक हो जाते हैं, ये जो हम ऐसे टच कर रहे हैं तो 3 गड्ढा होते हैं दोनों साइड, वो ब्लॉक हो जाते हैं। तो उनको खोलने का बेहतरीन ट्रीटमेंट किस तरह करेंगे, यहाँ से हमें ऐसे अंगूठे से ऐसे क्लॉकवाइज करना है तीनों जगह, 3 से 4 बार, और उसके बाद यहाँ ऐसे 3 से 4 बार, और उसके बाद ये यहाँ पे हमें ऐसे प्रेशर देना है दोनों साइड, इसको खोलना है हमें पूरा। तो जिनको भी साइनस की समस्या है, ये ट्रीटमेंट्स रामबाण ट्रीटमेंट्स है। जिनकी नाक बंद रहती है, छींक आती है लगातार, एलर्जी है, तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन ट्रीटमेंट्स हैं। और यहाँ ये ऐसे रिलैक्स करें बस।